छींक आना बिल्कुल एक छोटा सा धमाका लगता है ना? चलो इसके पीछे का साइंस समझते हैं। छींक तुम्हारे बदन का तरीका है धूल, पॉलन या फिर एक छोटी सी गुदगुदी पर हमला करने का। और सुनो, जब तुम छींकते हो तो हवा 100 माइल्स पर आवर की रफ्तार से बाहर निकलती है। ये चीते के भागने से भी तेज है, सोचो। ओह, और ये आंखें खोल के छींकने वाली बात पक्का झूठ है। तुम कर तो सकते हो, लेकिन तुम्हारा दिमाग कहता है अरे नहीं, रिस्क मत लो, आंखें बाहर आ जाएंगी। तो अगली बार जब छींक आए तो याद रखना तुम एक चलते फिरते एयर तोप हो। आछी नारायण नारायण।